गाइस, पंजाब के अंदर जो बाढ़ से हालात आए हुए हैं उनको इन सिख भाई ने अपनी कुछ लाइनों के अंदर बयां किया है। आप इस वीडियो को पूरा सुने। अल्लाह से दुआ करते हैं कि पंजाब की परेशानी जल्द से जल्द ठीक हो जाए। बचाई रखी मौसम खराब तो सुख दा सुनेहा आवे, चढ़दे पंजाब तो सुख दा सुनेहा आवे, लैंदे पंजाब तो सोहणे पंजाब तो। और गाइस, वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने से ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास